मैं आपको बताऊंगी बार बार छींके आना, सर्दी जुकाम होना और एलर्जी का परमानेंट इलाज। प्रयागराज से अनीता दास का आप सभी को नमस्ते। सुबह उठते ही आपको छींके आना शुरू हो जाती है और इससे आपको जुकाम हो जाता है और आपको आंखों से और नाक से पानी बहने लगता है और नाक में खुजली सी होने लगती है, जिससे आपको सर दर्द भी होता है। इससे आपका बात यहाँ तक सीमित नहीं होती है, बल्कि आपका रोज का काम करने में आपको डिस्टर्ब होने लगता है, आपका किसी काम में मन नहीं लगता है। अगर आपको ये शिकायत है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको साल में 1 या 2 बार इस तरह से होता है तो ये नॉर्मल बात है, और अगर बार बार ऐसा होता है और 4 से 5 बार आपको लगातार ऐसा होता रहता है, छींकें आती रहती हैं और आंखें लाल होती है, नाक से पानी बहता है, तो ये किसी चीज की एलर्जी है आपको। तो इसका आपको पता लगाना है, क्योंकि ये आपके सारे दिन को खराब कर देती है। एलर्जी जो होती है वो वातावरण के चेंज होने से भी होती है, या एसी में आप बैठे हैं, एसी में बैठने से भी आपको छींकें आने लगती है, और जिससे कि आपकी आंखें लाल हो जाती है और नाक से पानी बहने लगता है। कुछ लोगों को धूप से एलर्जी होती है, कुछ लोगों को धूल से एलर्जी होती है, और कुछ लोगों को धुएं से एलर्जी होती है। धुआं जब उठता है तो उनको एलर्जी होने लगती है। इसके अलावा भी कुछ लोगों को तेज गंध से एलर्जी होती है। तो ये क्यों होती है, किस लिए होती है? ऐसा है कि हमारे नाक के अंदर मेम्ब्रेन होती, झिल्ली होती है, और जब झिल्ली जो होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है, वो जब सूज जाती है जब, तो उससे जो है आपको तकलीफ होने लगती है, उसमें सूजन आ जाती है और आप जो है छींकने लगते हैं, आप परेशान होने लगते हैं। इसका जो है घरेलू उपचार मैं आपको बताऊंगी, जो आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका ठीक हो जाएगा। तो पहला है, 1 गिलास पानी ले लीजिए, उसमें अजवाइन डाल दीजिए, उसे खूब खौलाइए। खौलाने के बाद आप उसको छान लीजिए, छान के ठंडा करके उसे पी लीजिए। और दूसरा है आंवला, आप रोज 2 या 3 आंवला रोज आप खाएं। अगर आंवले का मौसम नहीं है तो आंवले को सुखाकर उसका पाउडर बना लीजिए, और 1 चम्मच आंवले का पाउडर जो है 1 गिलास पानी में डालकर आप डेली इस्तेमाल करें। आंवले में जो होता विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, और बहुत से इसमें विटामिन होते हैं जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा तीसरा है, आप तुलसी ले लीजिए और थोड़ा सा आप उसमें लौंग की 2-3 लौंग डाल दीजिए, और काली मिर्च डाल दीजिए 4-5, और उसे खौला के उसकी चाय बना लीजिए, और उसकी चाय बना करके आप पीजिए। उससे भी आपकी ये एलर्जी जो है खत्म हो जाएगी। अगर आप ये तीनों चीज एक एक दिन करते हैं और फिर भी आपकी एलर्जी जो है, जो फिर भी आपको खांसी आती है, छींकें आती है और आपकी बीमारी जाती नहीं है, तो आप डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि ये बीमारी जो होती है बहुत खराब होती है। ये बीमारी धीरे धीरे अस्थमा का रूप ले लेती है। याद रखिए, यह बीमारी केवल आंख और नाक तक ही नहीं होती, बल्कि ये आपके रोज के काम करने पर भी इसका असर पड़ता है। इसमें चिड़चिड़ापन आ जाता है। ये महिलाओं में ज्यादा होती है, महिलाओं के लिए ज्यादा ये परेशानी का कारण होती है, क्योंकि उनको घर का सारा काम करना पड़ता है, खाना भी बनाना है, बच्चों को भी देखना है, पति को भी देखना है। तो इसमें जो होता है
उन लोग का काम गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि रोज रूटीन काम करने में उनका मन नहीं लगता है। इसलिए मैं आप लोगों से कहूंगी कि आप इस बीमारी को अनदेखा ना करें, इसका इलाज करें, डॉक्टर के पास जाएं और इसका इलाज कराएं। इसका इलाज परमानेंट इलाज इसका आपको होम्योपैथिक भी है। अगर आप होम्योपैथिक आप करना चाहती हैं तो आप होम्योपैथिक इलाज इसका कर सकती हैं। होम्योपैथिक में इसका इलाज है। इसीलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए खास तौर से बनाया है, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने बार बार छींकते और आंखों से और नाक से पानी गिरते हुए देखा है, और उनको मैंने ये फार्मूला बताया भी है, उन्होंने किया भी है, बहुतों को आराम भी हुआ है। इसीलिए मैं आपसे ये शेयर कर रही हूँ, आप इसे जरूर इस्तेमाल करें। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें।